ये साड़ी पापा का, ये शर्ट मम्मी का, ये चश्मा दीदा का, ये जूता दादाजी का। अरे रे चिंकी, तू तो सब गलत कर दिया रे। देख देख, मैं सब ठीक कर देता हूँ। ये देख चिंकी, ये साड़ी तो मम्मी का है और ये शर्ट तो पापा का। अरे चश्मा दादाजी का, अरे चप्पल दादी माँ का। भी अपनी माँ से सच्चा प्यार करता है, सिर्फ वही इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेगा। नहीं तो मैं समझ जाऊंगी कि आप लोग अपनी माँ से बिल्कुल भी प्यार नहीं करते।